अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप बेस्ट क्वालिटी का रीपर बाइंडर ढूंढ रहे हैं जिसके साथ आपको अच्छी सर्विसेज भी मिले, तो हम आपके लिए लेके आए ट्रैक्टर की फ्रंट साइड पर लगने वाला और खुद का रीपर बाइंडर जिसके सारे पार्ट्स, सर्विसेज और ट्रेनिंग लोकली अवेलेबल है। और जो दोस्त भी गंदम के सीज़न के अंदर अपनी प्रॉब्लम कम करना चाहते हैं लेबर की या फिर मजदूरी करना चाहते हैं, इस मशीन का इंतखाब करके वो अपनी मजदूरी भी कर सकते हैं, अपना खर्चा भी बचा सकते हैं, अपना प्रॉफिट भी बढ़ा सकते हैं। तो जो दोस्त भी इंडस्ट्रीज हैं गंदम के सीज़न के अंदर कमाई करने के लिए और मजदूरी करने के लिए, वो इन मशीनों का इंतखाब लाजमी करें।